अस्सलामुअलैकुम। तो कैसे हैं सब? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। आज मैंने लंच में बच्चों के लिए बनाए ये शौरमा ब्रेड, जो कि मैं घर में ही ख़ुद तैयार करती हूँ। ये मैंने साथ में सॉसेजेस जो बनाए हुए थे, मेरे पास फ्रीज़ थे, इनको मैंने कटिंग की और साथ में बनाई घर में हल्का फुल्का खाने के लिए ये मीठी रोटी। इनको अब मैं आटा भी खिलाती हूँ छोटा छोटा बनाकर। ये बहुत ही शौक से खा रहे हैं। देखें, परिंदों का खाना हो गया। परिंदों को खाना देने के बाद अब मैंने बच्चों को दूध ब्रेड बना कर देना है। ये मैं बच्चों के लिए अब दूध ब्रेड बना रही हूँ। यहाँ पे मैंने चाय बनाने रखी और ये मैंने आज अंडे आलू बनाए। ये शोरबे वाले अंडे आलू बहुत मज़े के बनते हैं। हांडी भी मैंने दोपहर को खाना बिल्कुल तैयार कर लिया। ये देखो जी, इतना प्यारा छोटा सा पैरेट है। ये देखो, ये देखो, ये देखो, ये अपनी गर्दन खींच लेगा। ये समझ रहा है मैं इसको कुछ खिला रही हूँ। तो ये देखो जी, आज हमारे घर प्यारे प्यारे से नन्हे मुन्ने परिंदे आए हुए हैं। अरु क्या आए हैं? तोते। तोते। हमने लिया है तोता। ये हमारा तोता है। ये हमारा तोता है। ये दो तोते मेरी फ्रेंड के हैं। हाथ हटाओ, हाथ हटाओ। ये दो तोते मेरी फ्रेंड के हैं, जिसमें से ये एक हमारा है और दो उनके हैं। टोटल 3 तोते हमारे घर आए हुए हैं। ये अब खाना खाना सीख गए हैं। पहले ये जस्ट फीड करते थे, अब ये खाना खाना सीख गए हैं। लिहाजा हम इसको आज पहली बार माशाल्लाह अपने हाथ से खाना खिला रहे हैं। ये जी, अब इनकी और खुराक की बारी आई है। पहले हमने इनको भीगी हुई दाल खिलाई थी। अब इनको इनका लिक्विड, जो इनकी मेन खुराक होती है, ख़ास खुराक होती है पैरेट्स की, अब हम इनको खुराक देंगे। ये देखो, ये छोटा सा इतना तेज़ है ना माशाल्लाह। इसको जिस हद तक हम ये हाथ लेके जाते हैं, इसकी कोशिश होती है कि ये हमारे हाथ से चीज़ लेके खाए। खाओ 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 खाओ। बेचारे को भूख लगी हुई है, चलो इसको खुराक दो। अब हम इसको कैसे खुराक देंगे? अभी मुझे तो बहुत डर लगता है, मुझे तो आदत ही नहीं है। ये देखो जी, ये देखो कैसे ले रहा है माशाल्लाह। इनकी एक साइड पे खुराक की नाली होती है। ये देखो देखो देखो, अब दूसरे की बारी है। एक ने ले लिया, लेकिन उसका पेट नहीं भरता, उसको जितना भी खिला पिला लो। राइट और लेफ़्ट दो साइड्स होती हैं। इनको पैरेट्स को राइट साइड पे इनका जो है ना खुराक देनी पड़ती है। हाँ, इसका इसका पेट नहीं भरता। इसको सारी भी दे दो ना, सबका हिस्सा भी दे दो, इसने फिर भी नहीं बस करनी। बच्चों की स्कूल पार्टी थी, मैंने सोचा था बाहर से कुछ लेके दे दूंगी। फिर अचानक बच्चों का मूड बन गया कि नहीं जी, हमने तो आपके हाथ के बने हुए चाउमीन लेके जाने। तो फिर मैं पहुंची मार्केट, मैंने कुछ सामान लिया जो जो मुझे चाहिए था। बाहर जाओ एक काम के लिए तो इंसान को आगे 4 काम और भी याद आ जाते हैं। तो बस जो जो मेरे माइंड में आता गया वो मैं साथ साथ सारा कुछ लेती गई। यहाँ से मिलते हैं ये जलालपुरी राइस, इनका टेस्ट बहुत ही मजे का होता है। तो बस यहाँ से मैंने राइस लिए। ये देखें, अब यहाँ मुझे चाहिए था बटर पेपर। अब हम सोच रहे थे कि अगर हम किसी तरह से यहाँ से उठा भी लें तो ऐसा ना हो कि ये हमारे जिम्मे ही लग जाए, पूरा रैक ही नीचे ना गिर जाए। भाई साहब ने हेल्प की और हमें बटर पेपर मिल गया। खैर, वहां से हम जैसे ही सामान लेकर निकले तो मैंने फ्रेश सब्जी ली। मुझे चाहिए थी कुछ सब्जी, शिमला, गाजर, बंद गोभी। यहाँ से मैंने सारी सब्जी परचेज की और घर को पहुंची। Later that night. ये जी, रात के 12 बज चुके हैं, अंधेरा है, सारी दुनिया सो रही है और मैं पता है क्या कर रही हूँ? देखो जी, मैं क्या कर रही हूँ, मैं ये बना रही हूँ चाउमीन। स्कूल ईद मिलन पार्टी है तो बच्चों ने फरमाइश की कि हमें बाहर से कुछ नहीं चाहिए, हमें घर से बने, आपके हाथ के बने हुए चाउमीन चाहिए। इसलिए फिर मैं जल्दी जल्दी में गई, सारी मैं शॉपिंग कर कर आई। अब मैंने इसमें चिकन जैसे ही नरम हो गया, ये मैंने सारी कटी हुई इसमें सब्जी डाली। अभी ये शिमला भी पड़ी है, इसको अभी मैं नहीं डालूंगी क्योंकि बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाती है। उसके बाद ये मेरे पास कटा हुआ हरा प्याज पड़ा है, मेरा फेवरेट। और पता है मैं क्या कर रही हूँ? साथ ही साथ देखें जी, मैं क्या कर रही हूँ, मैं कर रही हूँ कपड़े प्रेस। तो इस तरह से फ़ायदा हो जाएगा कि एक टाइम में 2 काम चुटकी में हो जाएंगे। ये मेरी ज़ारू ने अपना एडवांस में ये अपना हैंडबैग यहाँ पे रखा हुआ है कि मैं भूल ना जाऊँ, और जो चीज़ सामने रखो वही ही भूलते हैं। इसलिए मैं कपड़े प्रेस करने के बाद इसको हैंगर में हैंग कर दूँगी ताकि सच में वो ना भूले कि स्कूल जाके उसका सारा मूड ही ख़राब हो जाए। चलो जी, जब तक हम इसको स्टील करते हैं फ़िलहाल, अब हमने जाना है किचन की तरफ, क्योंकि सब्ज़ी भी साथ साथ देखनी है, इसको इग्नोर नहीं करते। जैसे इसको इग्नोर करो तो बस सारे टेस्ट की ना ऐसी की तैसी हो जाती है। ये जी, चाउमीन रेडी हो चुकी हैं और सबसे लास्ट में ये मेरा मोस्ट फेवरेट आइटम है हरा प्याज।
हरा प्याज हो या हरा लहसुन हो, दोनों का ही टेस्ट बहुत ही मज़े का लगता है जिसमें आइटम ये डलता है, लिहाजा इसमें डलता है ये हरा प्याज। ये डिस्पोजेबल बर्तन भी मैंने मंगवाए थे, जिनमें से ये गिलास और ये चम्मच मेरे पास तो घर अवेलेबल थे। बाकी मुझे प्लेट्स चाहिए थी, ये मैंने 8 प्लेट्स एट अ टाइम मंगा लिए हैं। 2-2 देती हूँ ताकि कोई भी मसला ना हो बच्चों के साथ। अभी फ़िलहाल ये मैंने 3 पैक बना लिए हैं। अब मुझे भी जाग जाग के भूख लगने लग गई है। खाना भी काफ़ी देर पहले खाया था, जल्दी ही खा लिया था, इसलिए अब ये अपने लिए भी डाल के रखे हुए हैं, बहुत ही मज़े के। ये जी सारा कुछ तैयार हो गया, बर्तन भी मैंने धो लिए, सारा काम कर लिया। अब मैंने सोचा क्यों ना अब मैं थोड़े से चाउमीन टेस्ट करूं, और साथ में ये मैंने बोतल आज ली थी इसराइली सारी प्रोडक्ट को बायकॉट करते हुए। मैंने ये बोतल ली हुई है किसी कौन सी कंपनी, हाँ नेक्स्ट कंपनी की। अब तुम लोग गलती से अगर नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर अपने जीजा जी फेंक के मारो या फूफा जी, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए।